मिट्टी डाल रही है। डंपर ट्रक आप कहाँ जा रहे हो? बोलो चलो जेसीबी चलो खुदाई। ओह ये क्या है? ये तो हमारा स्कूटर है। चलो जेसीबी इसको बाहर निकालो जल्दी से। चलो जेसीबी खुदाई करते हैं यहाँ से। जल्दी से इसे बाहर निकालो। वाह वेरी नाइस। चलो स्कूटर को साफ करो। वाह कितना प्यारा स्कूटर है। चलो वाह चलो जेसीबी जल्दी से मिट्टी डालो। चलो खुदाई करो। मिट्टी उठा ली आपने। चलो और डंपर ट्रक पे डाल दो। चलो जेसीबी खुदाई करो। और वाह कितनी प्यारी चीज। ओह ये क्या है? यहाँ पर क्या मिला हमें? चलो देखते हैं। वाह ओह ये तो हमारी एक कार है। ओह वाह वेरी नाइस। वाह चलो जेसीबी यहाँ तो और है लगता है। चलो जेसीबी खुदाई करके देखो ये क्या है। ओह ये क्या है? ओह ये तो बेबी क्रोकोडाइल है। वाह वेरी नाइस कितना बढ़िया है। जेसीबी जल्दी से देखो यहाँ तो और लगते हैं हमें। चलो वाह जेसीबी हटाओ इसे मिट्टी को जल्दी से हटाओ। ओ यहाँ पर कौन है? जेसीबी हटाओ इसे। वाह ये कौन है? ये तो हमारा बेबी गाय है। वाह चलो बेबी गाय को हम स्कूटर पे बिठाते हैं। चलो आप स्कूटर चलाओ। चलो जेसीबी और देखते हैं हम और है या नहीं। चलो जेसीबी यहाँ खुदाई करो। ओह ये क्या है? सांप ने तो हमारे बेबी पे कब्जा कर रखा है। इसका सर कहाँ है? ओह डायनासोर बेबी। चलो जेसीबी इन्हें मारो तुम जल्दी से आओ। मारो इन्हें मारो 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 इन्हें। चलो जेसीबी गंदा है मारो जंगली जानवर। चलो जेसीबी इसे भी हटाओ सांप को फेंको इसे गंदा जानवर। चलो जेसीबी हम अपने बेबी की सर को वापसी लगा देते हैं। वाह चलो वाह चलो आप यहाँ पर आ जाओ। चलो आप यहाँ खड़े हो जाओ। ओए ये क्या है? इसका वो कर। चलो इसको चला के देखते हैं बच्चों। वाह ये तो अपना चल रहा है। वाह वेरी नाइस। वाह चलो आप चलते रहो। जेसीबी इसे यहाँ से हटा के जू में डालते हैं। टपक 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 टपक। चलो जू में आप गंदे जानवर बाहर नहीं आते। चलो जेसीबी और देखो और कौन है। और देखो जल्दी से। ओह ये कौन है? ओए ये तो फ्रॉग है। फ्रॉग नहीं है ये तो हमारा खरगोश है। वाह वेरी नाइस। चलो जेसीबी और देखते हैं हम।